नमस्कार, देसी उपचार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके लिए कुछ ऐसे सवाल लेके आए हैं जिनके जवाब आपके लिए लाभदायक हो सकते हैं। देखिए, एक सवाल है कि हर सीजन में मुझे छींक आती है और जुकाम रहता है, इसका कोई उपाय बताएं। देखिए, सबसे पहले ये जान लीजिए, उपाय जानने से पहले ये रोग किस कारण होता है ये जान लीजिए। देखिए, अगर आपको जल्दी जुकाम और छींक की समस्या है तो आप इसका कारण इम्यूनिटी या रोग प्रतिरोधक क्षमता का कम होना है। यदि आपकी इम्यूनिटी और रोग प्रतिरोधक क्षमता कम है तो ये रोग आपको बार बार होगा। इसलिए आप विटामिन सी वाली चीज़ों का ज़्यादा सेवन करें। विटामिन सी की चीज़ों का सेवन करने से इसको काफ़ी हद तक रोका जा सकता है, क्योंकि विटामिन सी आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाती है। और मौसमी फलों और सब्जियों को खाएं। अगर आप मौसमी सब्जियों और फलों को खाएंगे तो इसमें लाभ मिलेगा, क्योंकि ये मौसमी फल और सब्जियां जो होती हैं ये हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाती हैं। बेमौसम की चीज़ें आपको बीमार बना सकती हैं। आपको बेमौसमी चीज़ें नहीं खानी हैं। तो आज के लिए इतना ही। कल हम फिर हाजिर होंगे एक नए सवाल के लिए। तो आप याद रखें, अगर आपको हर समय जुकाम और छींक आती रहती है हर सीजन या साल में ज़्यादातर समय, तो आपको विटामिन सी वाली चीज़ें ज़्यादा लेना है। परहेज रखना है बेमौसमी चीज़ों से। मौसमी चीज़ खाइए, मौसमी सब्जी खाइए, फल खाइए, लेकिन बेमौसमी चीज़ नहीं खाइए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। लाइक करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।